DJ Rocky Remix. DJ Rocky Remix. हाय यूट्यूब फ्रेंड्स, मैं पीसीबीएन एसएससी इलेक्ट्रॉनिक्स से के तरफ से फिर आप लोगों के सामने हाजिर हो गया 2K2 बोर्ड लेके। तो आप लोगों को थंबनेल देख के तो पता ही चल गया कौन सी चीज़ है और क्या है। तो इसके बारे में जानकारी और डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माता जी। तो फ्रेंड्स, बात करूँगा आज 2K2 बोर्ड का, क्योंकि हमारे तो वही पावर सप्लाई है और ये आप लोग मैक्सिमम 110 वोल्ट तक वर्क कर सकते हो। तो मैं इसका कनेक्शन के बारे में बता दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। और सबसे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा आप लोगों से, मेरा जो वीडियो बनता है आप लोग चैनल के ऊपर देखा कीजिए, डाउनलोड मत करके देखिए, क्योंकि आप लोगों के कारण मुझे मैसेज मिलती है तो क्योंकि रिक्वेस्ट की जाती है ये डाउनलोड करके मत देखा करे, क्योंकि ये जो जितने भी एम्पलीफायर बारे में या पीसीबी के बारे में आप लोगों को सही इंफॉर्मेशन, सही जानकारी देने की कोशिश करता हूँ। काम करने का तरीका, स्पेयर पार्ट्स, कंपोनेंट्स के बारे में जो भी बातचीत होती है आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, डिस्कस करता हूँ। तो फ्रेंड्स,
ये जो 2K2 बोर्ड है, मैं कनेक्शन खोल के दिखाती हूँ। तो ये जो कनेक्शन हमने की है जस्ट रफली, तो ये ग्राउंड वाला सेक्शन है, तो इसको हम हटाते हैं पहले। ये आप देख ही पाते हो, ऑडियो सिग्नल के लिए हमने किया था। ये मैं क्लोजली दिखा देता हूँ, देख लीजिए। ये 2K2 ड्राइवर बोर्ड होता है और ये आप 65 वोल्ट से लेकर 110 वोल्ट तक वर्क करवा सकते हो। मैं काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ। किसी सब्सक्राइबर ने मुझे कहा था, सर अलग अलग वीडियो करके दिखा दीजिएगा और कनेक्शन के बारे में बताइएगा, तो उनका रिक्वेस्ट के ऊपर मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ और कनेक्शन के बारे में बताऊँगा। तो बोर्ड को आप अच्छी तरह देख लो। बाद में मैं इसका कंपोनेंट्स रिपेयरिंग या ड्राइवर बोर्ड के अंदर, ऐसे तो फॉल्ट होता नहीं है, फॉल्ट होती है तो इसका सॉल्यूशन और स्पेयर पार्ट्स के बारे में, रेजिस्टेंस, पीएफ, ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, सारे मैं अलग वीडियो बनाऊंगा तो बता दूंगा, ठीक है। तो इसका कनेक्शन आप लोग कैसे करोगे, बोर्ड को हाथ में ऐसी इस तरह पकड़ लेना। आपका जो बाएं तरफ होता है, मैं दिखाता हूँ, ये देख लीजिए, मिडिल से ये पॉजिटिव वोल्टेज 110 वोल्ट और ट्रांजिस्टर के एमीटर से ये बेस कलेक्टर एमीटर से बायस वोल्टेज निकलती है, ये बायस वोल्टेज होगा, ठीक है। सॉरी, मैं गलत बोल दिया। तो ये पहले वाला जो सिरा है ये पॉजिटिव वोल्टेज होगा और ये जो एमीटर कनेक्शन है ये बायस वोल्टेज होगी। और 3 नंबर जो पिन है, ये पहले वाला 1 नंबर होता है, 2 नंबर होती है, 3 नंबर होती है। जब आप इस तरह बोर्ड को पकड़ोगे, आपका बाएं तरफ बाएं हाथ का ये पॉजिटिव लाइन होगा, ठीक है। ये पॉजिटिव प्लस सेक्शन, प्लस वोल्टेज 110 वोल्ट या 85 वोल्ट या 95 वोल्ट, कोई भी वोल्टेज हो, आप यहाँ कनेक्शन दीजिएगा। उसके बाद ट्रांजिस्टर की मैं क्लोज लेकर जाता हूँ तो अच्छा पता चलेगा। ये जो ट्रांजिस्टर से निकलती है बेस, ये कलेक्टर एमीटर से बेस वोल्टेज निकलती है, ये 2 नंबर में बेस होगा। 3 नंबर में ये ई प्लस होगा, मतलब कि ट्रांजिस्टर का जो 5200 ट्रांजिस्टर है, जहाँ पर ये फाइबर रेजिस्टेंस लगता है, यहाँ लगेगी 3 नंबर वाला जो पिन है इसका। और 4 नंबर में क्या है, 4 नंबर में आप कैसे क्या पता करोगे, तो 4 नंबर जो होती है वो ग्राउंड होगा, ठीक है। 4 नंबर जो होगा वो ग्राउंड होगा। अब इसको उल्टा करोगे तो ये जो कंडेंसर का माइनस वोल्टेज जो मार्क की गई है कैपेसिटर की, तो ये ग्राउंड है और इधर ये प्लस है, तो मतलब ये दोनों एक जगह हो गया, ये ग्राउंड लाइन है, ठीक है। तो ये ग्राउंड लाइन कहाँ पर है, 4 नंबर में है, ठीक है। और 5 नंबर क्या है, डबल ई है, मतलब कि ये 5249 का जो एमीटर कनेक्शन होता है वो ये 5 नंबर में होगा। देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस और 104 पीएफ है, तो ये सिरा जो दिख रही है, तो ये 5 नंबर वाला पिन ये डबल ई कनेक्शन होगी, ठीक है। और ये 6 नंबर वाला पिन क्या होगा, ये एमीटर कनेक्शन होगा 1943 का, ये जो रेजिस्टेंस लगी है एमीटर कनेक्शन में यहाँ पर लगेगी। और उसके बाद 7 नंबर पिन में क्या होगा, ये बायस वोल्टेज होगा और ये
माइनस वोल्टेज 110 वोल्ट या 85 वोल्ट या 95 वोल्ट इधर लगेगी, जो ये सिरा होगा लास्ट सिरा में। ठीक है, तो ये इस तरीके का कनेक्शन होता है। मैं आपको पहले फिर बता दे रहा हूँ, ये पॉजिटिव वोल्टेज होगा, ये ट्रांजिस्टर से जो बायस वोल्टेज निकलती है ये बायस वोल्टेज होगी। ये डबल ई का जो एमीटर कनेक्शन होगा ट्रांजिस्टर में, और ये 4 नंबर ग्राउंड होगा, 5 नंबर डबल ई कनेक्शन होगा, और 6 नंबर 1943 का एमीटर कनेक्शन होगा, और 7 नंबर बायस वोल्टेज होगा, 8 नंबर माइनस वोल्टेज 110 वोल्ट या 95 वोल्ट या 65 वोल्ट कोई भी वोल्टेज हो इसमें लगानी होगी। और ऑडियो फ्रीक्वेंसी इधर से निकलेगी, यहाँ आप ऑडियो फ्रीक्वेंसी निकाल के अपना सेट को चालू कर सकते हो। ये होता है इसका कनेक्शन। तो मैंने काफ़ी वीडियो बनाई है इस तरीके का बोर्ड का, जो स्ट्रेंजर एम्पलीफायर में काफ़ी लगता था, जो 500 वाट से लेकर 1600 वाट तक है। लेकिन आजकल मार्केट के अंदर 2K2 बोल के बेचा जाता है, 3K3 बोल के बेचा जाता है, 1500 वाट बोल के बेचा जाता है। तो जो जैसा समझे, ये था आज का वीडियो। साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी हमने सुनाई दिए। अब वोल्टेज तो आप लोग जानते ही हो, वो हमारा पहला वाला ट्रांसफार्मर वही सप्लाई, इसी के ऊपर हम काम करते हैं। और हमारा वही छोटा मॉड्यूल, हाँ मॉड्यूल के अंदर आप लोगों को कोई भी ड्राइवर बोर्ड, आज के समय में जो भी ड्राइवर बोर्ड आप लोग मार्केट में देखते हो या हमसे परचेज़ करते हो या दूसरे कंपनी से परचेज़ करते हो, तो पंखा लगाना ज़रूरी है। और रही बात कंपोनेंट्स की, तो ये मैं बहुत पहले बनाया था, तो मैं नया बोर्ड जो हमारा आने वाला है तो उसमें मैक्सिमम जगह में आप लोग देखोगे जो मैं हाफ वाट रेजिस्टेंस यूज़ करता हूँ, इसमें कुछ फिलिप्स का है। हाँ, तो ये हमने तैयार करके रखी हुई है। तो ये आप लोगों के सामने टेस्टिंग पर्पस हमने वीडियो लाया, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर का रिक्वायरमेंट था और जो लोग रिक्वेस्ट किया था उन लोगों के लिए ये वीडियो हमने बनाई है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, छोटा वीडियो बना रहा हूँ। और हमसे कोई गलती होती है तो आप लोगों से मैं माफ़ी मांगता हूँ। और दूसरा, बहुत सारे लोगों का काम करके देना है, और नया जो एम्पलीफायर हम बना रहे हैं उसका जल्दी से जल्दी वीडियो आ जाएगी, कल या परसों में, क्लास डी एम्पलीफायर। और कैसी बनी हुई है वो भी आप लोग बताइएगा, कमेंट कीजिएगा। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट, लाइक, शेयर चाहिए, ये आप ही लोग कर सकते हो। मुझे आप लोग इस तरह का मदद करो, मैं आगे आप लोगों का रिपेयरिंग प्रोसीड्योर, कंपोनेंट्स के बारे में, हर एम्पलीफायर का जो कंपोनेंट्स कहाँ क्या लगती है, कैसे लगाना होता है, सारी जानकारी देता चलूँगा। थोड़ी समय चाहिए मुझे, क्योंकि मेरा दूसरा काम रहता है और थोड़ी मैं प्रॉब्लम में आ चुका हूँ, इसीलिए मैं ज़्यादा देर तक घर में रह नहीं पाता हूँ। थोड़ा साइड को देखना पड़ता है मुझे, तो इसीलिए बाहर जाना पड़ रहा है। मेरा छुट्टी का अप्लाई की थी, लेकिन छुट्टी अप्लाई तो मंजूर हो गई, लेकिन फिर भी बुला ले रही है, तो काम करना पड़ रहा है, इसीलिए थोड़ा काम डिले हो रहा है मेरा। और आप लोगों को समय में कुछ बताना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, सामान भेजना चाहता हूँ, समय के अंदर भेज नहीं पा रहा हूँ। थोड़ा आप धीरज रखो, सभी का सामान मैं सही टाइम में पहुंचाने की कोशिश करूँगा। मैक्सिमम लोगों को मैंने सामान छोड़ दिया है, कुछ सामान और भी है वो भी छोड़ना है मुझे, तो आप लोग थोड़ा मुझे समय दे दीजिए और मेरे ऊपर भरोसा रखिए। सभी का सामान मैं खुद कॉल करूँगा, मुझे कॉल करके सभी का सामान पहुँचाना है, भेजना भी है। और क्या दूसरा, मैं अपना फ़ोन रिचार्ज करने की भी मुझे समय नहीं मिल रही है, तो काम में जाना पड़ रहा है, काम करना पड़ रहा है। तो मैं जितना जल्दी हो सके आप लोगों के साथ फिर पहले की तरह डिस्कस करूं, बात करूं। थोड़ा समय चाहिए, मैं रह नहीं पा रहा हूं सही तरीके से। और काफ़ी लोगों ने कॉल किया, देख रहा था मैं,
और सभी को मैं कॉल करूँगा, बात करूँगा। तो फिलहाल मैं वीडियो की यहाँ समाप्त करता हूँ। जाते जाते सभी को नमस्ते, नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय माता जी और देश हित में जय हिंद।